इस सीपीयू में ग्राफिक्स कार्ड तो अपग्रेड किए ही, लेकिन कूलर भी लगाना पड़ गया गर्मी के चलते। ओ भाई! हाँ भाई, चलो शुरू से शुरू करते हैं। देखो, हुआ कुछ ऐसा कि मेरे पास एक सीपीयू है जिसका कॉन्फ़िगरेशन चेक किए तो Ryzen 5 5600G के साथ 16GB रैम था, जिसमें हमको अच्छा ग्राफिक्स कार्ड ऐड करना है। तो हम इसमें यूज कर रहे हैं RTX 3060 ग्राफिक्स कार्ड, और 3060 का परफॉर्मेंस तो तुम खुद जानते होगे। और इस लॉन्ग वीडियो को भी देख लो और लाइक कर देना। फटाफट से ग्राफिक्स कार्ड को ओपन करके सबसे पहले उसी को किया असेंबल। अब इससे पेट नहीं भरा तो इतना गर्मी में हीटिंग का प्रॉब्लम बहुत आ रहा है, इसलिए एक लिक्विड कूलर लगा रहे, वो भी बजट प्राइस जेब्रोनिक्स वाला। तो बोर्ड निकाल के सबसे पहले पुराना फैन को हटा के फेंक दिए, और उसके बाद जेब्रोनिक्स वाला फटाफट से लिक्विड कूलर को ऐड किए। फिर फटाफट से कैबिनेट में भी कर दिया असेंबल। ये आ गया फाइनल लुक। अब तो सीपीयू में टेम्परेचर भी कंट्रोल होगा और ग्राफिक्स कार्ड की वजह से परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा हो जाएगा। 3060 का ड्राइवर भी अपडेट कर दिए, एक बार तुम भी देख लो। खैर, ये ग्राफिक्स कार्ड का अपग्रेड कैसा लगा कमेंट में बताना, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।